गाइस, आप सब अब देखने जा रहे हैं कैसे फ़ोन में नया इमोजी क्रिएट किया जा सकता है। मतलब एक गूगल में एक कुछ ऐप है, वहाँ पर आपको दो गो इमोजी मांगेगा। वहाँ पर दो गो इमोजी को कंबाइन करके एक अच्छा सी सुंदर सा घटिया सा जो भी बोले इमोजी बनेगा। तो उसके लिए अभी हम दिखाने जा रहे हैं कैसे वो होगा। ठीक है, ये है मेरा मौसी और इसका ये है फ़ोन गुड वाइब। हाँ, तो ये देखिए मैंने गूगल खुला हुआ है। गूगल में यहाँ पर इमोजी किचन देखिए, यहाँ पर फर्स्ट में लिखा हुआ इमोजी किचन, उसको क्लिक किए। मतलब आप लोग इमोजी किचन सर्च कीजिएगा और उसके बाद कुकुर गेट कुकिंग। उसके बाद देखिए अब यहाँ पर देखिए फर्स्ट में ही रैंडमली कुछ है। आप ये देखिए दो गो इमोजी को कंबाइन करके क्या बना है। ऐसे ही सपोज मैं यहाँ पर क्लिक की, उसके बाद मैं यहाँ से की, ये देखिए क्या बना दो गो इमोजी को कंबाइन करके। उसके बाद मैं शार्क की जगह में हार्ट दे रहा हूँ, ये देखिए कैसे हो गया। तो ऐसे ही आप रैंडमली कुछ भी चूज़ करके हो जाएगा, इमोजी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर शेयर ऑप्शन है, शेयर ऑप्शन में क्लिक करके आप किसी को भी ये शेयर कर सकते हैं। लेकिन हाँ, ये स्टिकर ऐसा नहीं होगा, बस फ़ोटो जैसा जाएगा, वो आप शेयर करने के बाद आप समझ जाएंगे। तो अब आज का वीडियो यहीं तक था। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब, कमेंट। ठीक है, कैसा